जी अब्दुल्ला कैटल फार्म पर तमाम वीडियो देखने वाले भाइयों को अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं मौजूद हूँ हफ्ता मंडी मदरसा। इंशाल्लाह भाइयों को तमाम बछड़ों के रेट बताएंगे और पूछेंगे लोगों से क्रॉस बछड़ों का रेट और देसी का भी। हमारे साथ रहिए। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें जी। चलो भाई बच्चे लाने ले गल होंदी रहंदी है। ये जी बच्चा है क्रॉस, इनका 70,000 में लगा चुका हूँ, 90 का ना 2 घट। और दे दे यार मसेरा किन्ने दिन है पक्की मैंने गल सुना दे। पक्की सुना पक्की नहीं सुनाई यार, पक्की नहीं सुनाई। पूरे 72,000 नहीं दे दे यार। चेक करें जी भाई पूरा 72,000 आज तक पर अजी भी नहीं दे रहे। मर्जी है तेरी यार। और कितनी लकी नु गाल यार, मैं तो पहली बार आया चाचा यार। लकी नु गाल कितनी नहीं हुण नहीं ये चेक करेंगे जी हफ्ता मंडी का विजिट। किन्ने दा यार बच्चा आवाज नहीं आएगा तो ही दसना। डब ज्यादा नहीं देने किन्ने दिन 55 किन्ने दिन 52,000 काट। चेक करो जी अच्छा 55,000 का मंगा होता 75 का ला जा। अब अच्छा किन्ने दा यार, फिर किन्ने दा देना? 10 नहीं था 75 था। चेक करो जी देसी बछड़ा है जी, उसमें 75 रखो 1,10,000 आंदा। बच्चा किन्ने दा यार? अच्छा यार बरा तेरे वास्ते 1,80,000। 1,80,000? हाँ जी। कि नशा पीते हैं? नहीं यार बस यार प्यार मोहब्बत भी भाईजान हो सकता है थोड़े नाल। किन्ने दा? 85 का हो सकता है भाई। बड़ा महंगा यार। यार तू 50 दा नस्ल बड़ी कीमती है। 50 दा ले जा। ज्यादा हां उतले तेरे ना प्यार मोहब्बत 30 नहीं होता यार। नहीं भाईजान ए अब करो एक बार चाय चू पी के फिर खुदन में तू खड़ा वो बच्चे और नहीं ला रहा जो बस ही टोपी ड्रामा शुरू कर दो। नहीं यार क्रॉस बछड़ा कोई नज़र नहीं आ रहा उस्ताद। क्रॉस बछड़े तो साडा काम है, क्रॉस ही खरीदने क्रॉस ही सेल करने तो इंशाल्लाह मज़ीद विजिट करने मंडी का कोई लभदा है। अब अच्छा किन्ने दा चाचा है? बच्चा किन्ने दा? सोहनी जी गल करी, बच्चा किन्ने दा? अच्छा हाँ पूरे बार
क्या हुन 65 पक्का कितना लेना बस हुक्म छाड़ यार पक्का मांग बस माशाल्लाह घट मंगा ये कल समझ च नहीं मैं तेन घट मंगा चाचा यार मेरी पुत्री में मोल सुनदा चाचा यार घर तो नहीं मंगा तेरे तो यार फिर किन्ने देना मैंने पक्का दस दे तेरा मोल ही सीधा जे किते 65 मोल करदा नहीं पक्की गल सुना दे 100 गुना काट दे पूरे 60 की काट 2 घट 50 दे दे पूरे 50 दे देने दे दे यार मुल तो घट नहीं आखा जी पूरे 50,000 का मंगा पर देंदा नहीं प्यो 60 का ले जा दे दे यार चाचा अच्छा कितना चंगा यार निक्का है गवर्नमेंट चाचा दे दे यार यार मैं इन्हें बिठावन लिया बेचना ही है चलो 1000 और पा ले यार 1000 और पा ले रोजी कमानी चाचा यार तेरे ना तू वार दे पक्का मैं 10 दिन 100 ना घट करी तो 60 वाला नहीं यार पक्का मोली तो मैं 65 की थी यार पक्का 10 दिन पक्का तो सब पुत्री हुन मंगिंदा पिया मुड़ तू आधी सोच करनी है मैं तेन आखा भी पूरे 52 दे दे किन्ने देना किन्ने देना है यार हुन मैं तेन दस दिता तू आधी समझ के 65 देना कि जिन्ने दा माल होवे और भी 2000 मारा जा बात घट भी लगता है तू आके नहीं समझ कितने समझ जाता है बस पैसे दे मैं चाचा नहीं 65 तो समझ आ जा 52,000 का मंगा जी उसने आ नहीं की 60 का ला जा मजीद सोना देखना है अच्छा किन्ने दा मसेरा तुम्हें दसना 75 का पाया नहीं देने अच्छा यार नहीं अरे यार सौ चिट्टे बच्चे तो 55,000 लाया 75 जाता है अज की क्रास हो छड़न बहुत ही मोले और चाचा पैसे देवा चाचा पैसे देवा किन्ने चलो ले ले यार चाचा यार चाचा जी भाई ठीक हो मैं ले लवा क्यों चौड़ा आखना यार नहीं भाई मैं बेचना इन्हें चौड़ा चौड़ा मैं नहीं दे दे यार हाँ मैं बेचना मेरी जिंदा को मैं इन्हें दिखाण दे इसे दिखावन लिया भी भाई देख करो तेरी गल सही है हां ले जाने तू वही ले जा ए ना कि मैंने राह नहीं दी 2 गट फट गया 53,000 देना बच्चे नहीं आई ना कि मैंने छोर ने मोल नहीं लाया तेरे मोल नहीं काटा का मोल पूरी दुनिया का मोल सुन ला आती समझ तो चंगा लाया मैं तेरे क्या पैसे ले ले पैसे लेना पैसे ले ले चाचा यार पैसे ले ले यार मैं मोल घट नहीं आखा यार मोल तेन घट नहीं आखा यार माल का मोल लाया तेन मखा 55,000 का बच्चा लगे ना चंगा लगे तो लगा जा ऑन तेरे को ना सुबह सुबह बस लगा जा मोड़ मेरा पुत्र लगा जा 53,000 का बच्चा दे दे लगा जा बात मैं तो 56 का चंगा लगे तो ठीक नहीं तेरी लगा जा मर्जी तेरे में गिट्टे नहीं गुट्टे सुबह सुबह तेन मोल लाया मर्जी है तेरी पैसे ला ले रुपया ना छड्डी रुपया ना छड्डी पैसे ला ले रुपया ना छड्डी 55 का चंगा लगदा है यार मैं छड़ा कमाल किहड़े पैसे कन लेना किहड़े पैसे कन लेना नहीं छड़ा कमाल चौड़ा हो गया तू चौड़ा नहीं मैं चंगा ओ पैसे ले ले सुबह सुबह तू दिता कौन नहीं बच्चा चंगा चंगा हो जी
थोड़ा इसको पूछने बच्चे की डिमांड कर रहे। अब अच्छा किन्ने दा मसेरा आज तू ही दसना पूरे 70 अच्छा ही नहीं देना यार। हाँ दे दे यार। उस्ताद बच्चा दे दो यार। हाँ यार किन्ना दा मंगा किन्ने दा मंगना चाहिए? हाँ तू लाया जा पक्का किन्ने देना है यार? पक्का हाँ पूरे 70 दा लाया पूरे 70 दे नहीं उस्ताद जी पूरे 70,000 का मंगा पर उसने नहीं दिता। वहाँ 90 का लै जा। अज कोई बच्चा देवन तो राजी नहीं। पिछले जाओ ने सारे तेरे वास्तार हो नहीं चाचा भाई बाहर ले जाना अच्छा किन्ने दा यार? किन्ने दा ले जा 95 मैं वीडियो बना रहे बंदे बेच नहीं नहीं जस्ट कराने बंदे यार पूरी मंडी का। हाँ ले जावा ओए होए होए